بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری. ایک چیز جو ہم نے سیکھی ہے وہ یہ ہے کہ پہلے پراپرٹیز کرنی چاہیے اور آپریشن بعد میں کرنے چاہیے, ٹھیک ہے جی, اور اس کے بعد پھر ہم اپلیکیشن اور پرابلم سالونگ پہ آتے ہیں. اب ہم اپلیکیشن پہ آنا چاہتے ہیں, بٹ ایک دفعہ ہمیں اپنی پراپرٹیز آپریشن کو ذرا ریویو کر لینا چاہیے کہ آر وی ریلی ریڈی فار پرابلم سالونگ اینڈ اپلیکیشن آف فریکشنز. اف وی آر ناٹ, وی شوڈ گو بیک اینڈ ری لرن اٹ. فریکشن کو ماڈل کیسے کرتے ہیں کلاس روم میں بچے کو ٹیچ کرتے ہوئے, دیر آر فیو ویز دیٹ وی ڈسکس, تو آج ذرا ہم ان کو راؤنڈ اپ کرتے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ فریکشن پارٹ آف دا ہول ہے, تو ہم اس طرح دکھا کے کرتے ہیں. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ فریکشن کو سیٹ کے ذریعے دکھایا جاتا ہے, فریکشن ایز اے پارٹ آف دا سیٹ. سیٹ میں کچھ چیزیں ہیں اور اس میں سے کچھ چیزیں علیحدہ کریں تو دیٹ از آلسو فریکشن. تیسرا, ہم فریکشن کو نمبر لائن پہ ریپرزینٹ کرتے ہیں, فریکشن ایز اے نمبر. اینڈ چوتھا, فریکشن ایک ڈویژن بھی ہے. تو سمنگ اٹ اپ, یہ چار طریقے ہیں اور چاروں طریقے ہم نے کمیونیکیٹ کرنے ہوتے ہیں, کیونکہ نوائز ادر وائز رہ جاتا ہے اور بچہ فریکشن کے ساری ڈائمینشن کو نہیں سمجھ سکتا. اچھا, اب ایک کوشچن ہے کہ کیا فریکشن کے کوئی اور بھی استعمالات ہیں ان کے علاوہ؟ تھنک اباؤٹ اٹ, پاز اٹ. آپ نے میتھمیٹکس میں یہ دیکھا ہوگا, تو کیا یہ ان میں سے کوئی اور ہے؟ میں اس کا آنسر نہیں دیتا, تھنک اباؤٹ اٹ. یہ بہرحال یہ کلاس سکس تک, پرائمری تک یہ بات نہیں آئے گی, بٹ فار ایز اے ٹیچرز ہمیں پتہ ہونا چاہیے. ڈز اٹ فال ان ٹو سم آف دا ویز وی ہیو ڈسکسڈ, یا یہ کوئی اور یوز ہے فریکشن کا؟ تھنک. اگلی بات امپورٹنٹ تھی کہ یونٹ, یہ تین کانسیپٹ کریٹیکل ہیں کہ یونٹ کیا ہے جس کو ہم ہول بھی بولتے ہیں, اور دوسرا, how many equal parts we have subdivided the unit into, unit ke humne kitne hisse kiye hain aur unme se hum kitne hisson ko consider kar rahe hain, theek hai ji. to aur research ne ye show kiya hai, sabse zyada error isme unit ki identification mein hoti hai. ye tino sabse zyada error ke prone hain ye concepts, bachcho ko samajh nahi aa rahe hote. تو یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہ سمجھ آئیں. تو فریکشن پارٹ اینڈ ہول ہم اس طرح ماڈل کرتے ہیں, فریکشن ایز اے سیٹ ہم اس طرح ماڈل کرتے ہیں, فریکشن ایز اے یونٹ, یہ بات اگر بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس کو یونٹ کا پتہ ہو اور اس کے یہ پتہ ہو کہ ایکول پارٹس میں بانٹنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. سم ٹائمز اگر ہم نے اس کو پھر اس طرح ان ایکول پارٹ میں دے کے کوشچن دینے چاہیے تاکہ بچہ یہ آئیڈینٹیفائی کر سکے کہ یہ ٹھیک فریکشن نہیں ہے, ادروائز وہ پھر کانسیپٹ اس کو پورا نہیں سمجھ آئے گا, ٹھیک ہے جی. پھر اس سے ایسے کوشچن کرنے چاہیے. اب اس میں ہمیں پتہ ہے کہ کچھ ایسے پارٹس ہیں جن میں وہ یونٹ فریکشن نہیں ہے, بظاہر وہ چار حصوں میں سب ڈیوائڈڈ ہیں چیزیں, لیکن کیا وہ چار ایکول پارٹس ہیں؟ یہ کانسیپٹ شوڈ گو ویری کلیئرلی. دوسرا کانسیپٹ دیٹ شوڈ گو ویری کلیئرلی از the distinction between unit and unit fractions, ٹھیک ہے جی. تو یہ سرکل جو ہے اس کیس میں یونٹ ہے, ٹھیک ہے جی, اور اس کا شیڈڈ پارٹ کو ہم لینا چاہتے ہیں تو وہ وہ تو یونٹ فریکشن نہیں ہے, بٹ وہ وائٹ پارٹ از شوئنگ اے یونٹ فریکشن. ایچ پارٹ ایکچولی از اے یونٹ فریکشن ان دس کیس, ٹھیک ہے جی. ایک بڑا انٹرسٹنگ کوشچن ہے, کیا ایک بٹا دو بڑا ہے اس کیس میں؟ یہ فگر شو کی ہیں, لیفٹ والی آبویسلی جو اسٹرپ ہے وہ 1 اوور 2 کو شو کر رہی ہے اور یہ سرکل 1 اوور 3 کو شو کر, ان میں سے بڑا کون سا ہے؟ اب نمبرز کے حساب سے تو آپ کہتے ہیں جی ایک بٹا دو بڑا ہے, لیکن ایریا کے حساب سے تو اس میں اب ایک بٹا دو بڑا نہیں ہے. تو یہاں پہ وی آر میکنگ اے مسٹیک بائی آسکنگ دس کوشچن. سے اب واٹ از دا مسٹیک؟ وہ یہ ہے کہ ہم کمپیئر نہیں کر سکتے انلیس دا ہول از سیم, ٹھیک ہے جی. تو یہ کانسیپٹ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ وہ کوشچن, اور وہ کلیئر اسی طرح ہی ہوگا کہ کوشچن پوچھیں گے اور اس کے ریئیکشن سے, ادروائز نہیں کلیئر ہوگا. اینڈ دوسرا, فریکشن کو فزیکل کوانٹٹی سے بھی ہم شو کرتے ہیں, ایریا سے شو کرتے ہیں جیسے ان فگرز میں ہے. ایون یہ اسٹرپ والا بھی جو کانسیپٹ ہے وہ اصل میں تو ایریا میتھڈ ہے نا. لینتھ سے بھی شو کرتے ہیں, ہم رسی سے شو کر سکتے ہیں, والیوم سے ہم شو کرتے ہیں گلاس سلینڈر میں. اسی طرح اگر سلینڈر یونیفارم نہیں ہے, مثال کے طور پہ وہ پیرامڈ کی اس طرح پیرامڈ کی شکل کا ہے گلاس,
तो उससे भी हम बता सकते हैं कि वो ग्लास आधा होगा भी, तो वो 1/2 नहीं होगा क्योंकि वो इक्वली डिवाइड नहीं करता। इसी तरह हम मैथ से भी शो कर सकते हैं, सेट मॉडल लाजमी दिखाना चाहिए, ठीक है जी। इसी तरह ये सेट मॉडल का एक क्वेश्चन हो सकता है कि इसमें से इस सेट में से कितने ग्रीन है, ताकि उसको सेट का कॉन्सेप्ट आए। स्ट्रिप से ये बात हो चुकी कि स्ट्रिप से हम कैसे करते हैं, फ्रैक्शन टाइल्स की बात हो चुकी, और ये बड़ा इंटरेस्टिंग तरीका है, इसके ऊपर वो स्लाइडर लगा के एक वर्टिकल हम बच्चों को इक्विवेलेंट फ्रैक्शन का कॉन्सेप्ट दे सकते हैं। फ्रैक्शन वॉल, इसी तरह फ्रैक्शन के सर्कल, ये हैं मुख्तलिफ तरीके जो सारे के सारे इस्तेमाल करने चाहिए, ताकि उसको मुख्तलिफ डायमेंशन से मुख्तलिफ चीज़ें बच्चों को उसकी समझ आएंगी। फ्रैक्शन के नंबर लाइन का मॉडल, और इसमें आगे एक बात आएगी कि दो फ्रैक्शनों के दरमियान में एक फ्रैक्शन ढूंढने का क्या तरीका है। इसी तरह फ्रैक्शन का लाइन का जंप मॉडल, के इस तरफ जा रहे हैं और इस तरफ जा रहे हैं तो वो किस तरह से हम मॉडल कर सकते हैं, ठीक है जी। अब पेपर फोल्डिंग फ्रैक्शन में बड़ी इंटरेस्टिंग हेल्प करती है, आपके पास पेपर है और उसको फोल्ड करें और फिर फोल्ड करें 1/4 बना लें, और फिर उसमें से आप उसे पूछ सकते हैं ये क्वेश्चन कि इसमें कौन सा 1/4 है, कौन सा 3/4 है। और ये ज़रूरी नहीं है कि वो 2/4 है तो वो दोनों इकट्ठे हों, आप उसे ये कह सकते हैं कि इसको कितने मुख्तलिफ तरीक़ों से आप 2/4 को शेड कर सकते हो। अगर ऑपरेशंस कर लिए हैं तो उसको फोल्ड एंड रीफोल्ड से आप मल्टीप्लिकेशन को मॉडल कर सकते हैं, ठीक है जी। इसी तरह आपने तीसरी दफ़ा फोल्ड करें तो ज़ाहिर है वो 1/8 होगा, प्रोवाइडेड द फोल्ड्स आर गिविंग यू गिविंग अस इक्वल पार्ट्स। 1/6 को हम 1/2 और 1/3 करके, तो ये उससे वो जो हमारा है ना मल्टीप्लिकेशन का कॉन्सेप्ट ओवरलैपिंग एरियाज़ का, वो उसे समझ आना शुरू हो जाएगा। फिर वही अंडरस्टैंडिंग कि ये क्या फ्रैक्शन है, अगर बच्चा कहता है कि ये एक ट्राइंगल 1/3 है, तो इसका मतलब है कि उसे वो कॉन्सेप्ट नहीं पता चला कि इक्वल पार्ट्स होने हैं, तो वो उसको बांटे कि ये इक्वल पार्ट हैं, तो दैट्स व्हाट इट इज़। इसी तरह अगर बच्चे ने एरिया कर लिया है, एरिया का कॉन्सेप्ट आपने उसको दे दिया है, फिर उसको फ्रैक्शन को एक दफ़ा रिवाइज़ करवाएं, क्योंकि फिर एरिया के जो क्वेश्चंस आएंगे तो उसमें एरिया को बांटना होगा और इस तरह करके, तो फ्रैक्शन को रिव्यू करना चाहिए। तो ये एरिया में बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस फिर उसके बनते हैं। ये मसला इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, एंड इसी तरह वो बच्चे का दोनों तरफ के कॉन्सेप्ट रिकंसॉलिडेट हो जाएंगे। आई एम जस्ट गिविंग वेरी वेरी इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल्स कि इस तरह हम करवा सकते हैं कि अगर ये ट्राइंगल यूनिट है तो ये इसके एरियाज क्या हैं, और बाद में हम अगर उसे क्वांटिटीज करवाई हैं फॉर एग्जांपल डेज़ की या किसी भी चीज़ की, तो करेंसी की, तो क्वांटिटीज़ में फिर फ्रैक्शन का एलिमेंट, ताकि उसे समझ आए कि मैंने मिनट को आवर के साथ करना है, तो मेरे दोनों चीज़ें सेम होनी चाहिए क्वांटिटीज़। फिर ये एस्टिमेशन का पार्ट बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि जिसमें आप एग्जैक्ट ना बताएं और बच्चा एस्टिमेट करे, इससे इट्स वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट। एस्टिमेशन मैथ में, रियल लाइफ में ज़्यादातर चीज़ जो 90% मैथ इस्तेमाल होता है वो एस्टिमेशन है। तो मैंने एक एग्जांपल दी है, यू कैन मेक मैनी अलॉन्ग ऑल दिस लाइंस। फिर एक दूसरा फ्लिप्स इंटरेस्टिंग ट्विस्ट ये है, अभी तक हम ये करते आए हैं कि हमने यूनिट फ्रैक्शन दिया है और उसमें से पार्ट ढूंढे, हम पार्ट दे सकते हैं और यूनिट फ्रैक्शन ढूंढे, ये उससे डीपर क्वेश्चन है, ठीक है जी। और इसका थोड़ा सा हिंट भी दिया हुआ कि ये अगर 2/3 है तो यूनिट कितना होगा, या ये अगर 5/2 है तो फिर होल कितना होगा। अब ये इट्स अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, और ये दिखाएगा कि वाकई वो अंडरस्टैंडिंग लेवल आइडेंटिफिकेशन वाला हो गया है कि नहीं, या इसके कई क्वेश्चन हो सकते हैं कि ये अगर 6 सेगमेंट आपने ले लिए, इनमें से फर्ज करें अगर एक सेगमेंट को होल कंसीडर किया जाए तो फिर ये ऊपर वाला सेगमेंट क्या है, अगर इनमें से दो को होल लें तो फिर ऊपर वाला कितना है, तो यानी हम होल चेंज करते जा रहे हैं, ठीक है जी, यूनिट चेंज करते जा रहे हैं, तो उस यूनिट की टर्म्स में फिर ये सेगमेंट जो 6 सेगमेंट का चेन है वो कितना होगा। इसी तरह फिर उसी चीज़ को सेट में दिखाना चाहिए, ताकि बच्चा किसी चीज़ को एक चीज़ से ग्लू या स्टकअप ना हो जाए, ठीक है जी। अगर ये 3/4 है तो पूरा सेट कितना होगा, अगर ये 5/3 है तो पूरा सेट कितना होगा। फिर उससे आगे आप इधर भी ले जा सकते हैं कि जहाँ पे अपेरेंटली उसको अनइक्वल पार्ट नज़र आ रहे हैं, और लेकिन वो अनइक्वल पार्ट ऐसे होने चाहिए विच कैन बी काइंड ऑफ एक दूसरे के मल्टीपल ही हूँ, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनता है। असल में वो अगर उसे मल्टीप्लिकेशन आती है तो और इंटरेस्टिंग तरीके से निकाल लेगा, वरना काउंट करके निकाल लेगा, उसे अपने तरीके से करने दें, ठीक है जी। ये अब इस तरह से अनदर एग्जांपल ऑफ दिस, और ये बहुत जो छोटे वाला है, आप कोई भी क्वेश्चन पूछ के ग्रीन कितना हिस्सा है, ब्लू कितना हिस्सा है,
ठीक है जी। तो क्या ये आइडियाज़ हैं, ईच वन ऑफ देम इज अ स्टेंसिल, आप उसके ऊपर प्ले कर सकते हैं। ठीक है जी, इसमें से रेड पार्ट कितना है। और ग्रिड पे मैथ करने के बहुत फ़ायदे होते हैं, आप एरिया के कॉन्सेप्ट को और फ्रैक्शन के कॉन्सेप्ट को और ट्राइंगल्स के कॉन्सेप्ट को यहाँ पे इंटीग्रेट आप कर सकते हैं और उससे पूछ सकते हैं मुख्तलिफ तरीके से कि क्या है। एरिया पे हम एक एरिया का मॉडल ये कर चुके हैं ख़ास तौर पे फ्रैक्शन और ग्रिड के टूल पे। अगर उसको आपने अपने आप को चैलेंज करना है तो मैं आपको ये यां फ्रांसवा सर्वान की ये एक दे रहा हूँ पेंटिंग, इसकी करके देखें, एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली इंटरेस्टिंग, इट विल टेक टाइम, या ये एक बहुत ही चैलेंजिंग है। तो इस चैलेंज लेवल पे हमें लाना चाहिए, जैसे कहते हैं ना लर्निंग के बच्चे को प्रॉक्सिमल जोन पे रखना चाहिए। तो ऑब्वियसली ये नहीं कि वो शुरू में ये दे दें, बट व्हेन ही इज़ देयर देन आप ये सवाल करें, इसको पॉज करके आप ये क्वेश्चन देख सकते हैं, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। फोर्थ सर्कल एक ऐसा टूल है जो हमें दो फ्रैक्शनों के दरमियान कितनी फ्रैक्शन है, मसलन 1/2 और 1/3 के दरमियान में कोई फ्रैक्शन है या कितनी, मैं फाइंड आउट कर सकता हूँ। ये टूल, इस पर हमारा फोर्थ सर्कल वीडियो है, वो उसमें आप सर्च कर सकते हैं चैनल के अंदर आके। अब हम आ जाए, अगर ये आइडेंटिफिकेशन हो चुकी है तो ऑपरेशन पे आ जाएंगे। ये हम कर चुके हैं, बट जस्ट इसको ज़रा उस हिसाब से रिव्यू कर लें ताकि हम एप्लीकेशन से पहले अपने आप को अपडेट कर लें। हम इसके मल्टीपल इक्विवेलेंट देख सकते हैं, और एक जगह ऐसी आएगी कि हम दिन देखा कि वो ये भी, इसके भी 35 पार्ट हो गए और इसके भी 35 पार्ट हो गए, दोनों के यूनिट फ्रैक्शन सेम हो गए हैं। ठीक है जी, जब दोनों के यूनिट फ्रैक्शन सेम हो गए हैं तो ऐड करना आसान हो गया, अब तो 21 और 10 31 हो जाएगा। और अगर हमारा वो जो मेथड हमने पहले किया था कि विजुअल या ग्राफिकल, उसमें भी इसी तरह ही होगा। ठीक है, तो उसमें हम दोनों एरियाज बना के असल में ओवरलैप करते हैं। इस तरह कॉन्सेप्ट देना चाहिए इक्विवेलेंट फ्रैक्शन से। हम जो ये कहते हैं ना जी कि आप एलसीएम ले लो, तो बच्चे को पता नहीं होता मैं एलसीएम क्यों लेता हूँ। ये है, मैं एलसीएम इसलिए लेता हूँ कि मैंने यूनिट फ्रैक्शन उसके सेम करने होते हैं, ये एलसीएम का इस्तेमाल है। ठीक है जी, ये मैंने जस्ट और एक एग्जाम्पल दी है ताकि आप वो कर सकें। इसी तरह ये और एक एग्जाम्पल है, और इसके दोनों एरिया मेथड जो हमारा ग्रिड वाला है और वो एलसीएम का मेथड, हम एलसीएम का जो रट्टा लगवाते हैं वो तरीका नहीं है, उसे कोई पता नहीं होता कि मैं क्या कर रहा हूँ। ठीक है जी, इसी तरह अब इसकी मल्टीप्लिकेशन इंटीजर के साथ ऐसा सवाल कि जी क्या 3 × 1/4 3/4 होता है, कैन यू शो इट यूजिंग कोई डायग्राम बना के, तो यस फिर वो इस तरह शो कर सकते हैं। ये इतना क्यों होता है, तो इसको हम इस तरह शो कर सकते हैं। ठीक है जी, इसी तरह इसको नंबर लाइन पे जंप करके शो कर सकते हैं। इसी तरह सेट में भी शो करना चाहिए, क्योंकि कोई एक तरीके से आप करवा के आगे चले जाएंगे तो वो फिर आपने हक अदा नहीं किया, वो फिर वो बच्चा एक ख़ास डायमेंशन से उसको ले लेगा और दूसरी डायमेंशन का क्वेश्चन आएगा तो वो अप्रिसिएट नहीं करेगा कि ये क्या है। ठीक है जी, इसी तरह मसलन 3/4 × 3 मीन 3/4 टाइम्स, तो फिर उनको कन्वर्ट करना है कि ये टोटल होल कितने बनते हैं और कितना फ्रैक्शन आता है। ये हमने किया था, ठीक है जी, पिछले वीडियो में शायद, या उससे पिछले ऑपरेशंस वाले वीडियो में, कि 3/4 और 2/3 को हम किस तरह एक को वर्टिकली एक को हॉरिजॉन्टली कट करके ओवरलैप करके यूनिट फ्रैक्शन सेम बना के हम जो ओवरलैप्ड एरिया है दोनों का, जिसमें दोनों सुपर इम्पोज हो रहे हैं, वो फिर हमें नज़र आ रहा है टॉप लेफ्ट पे 6/12। अगर ये पता चल गया है, अब इसके रिवर्स क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है कि आप पहले आंसर ढूंढ लें और फिर क्वेश्चन बनाएं और क्वेश्चन में तो कुछ चीज़ें गायब कर लें। दिस इज़ वेरी डीप एंड क्रिटिकल थिंकिंग लेवल का क्वेश्चन ये हो जाता है कि अगर ये दोनों फ्रैक्शन को शो कर रहा है फॉर एग्जांपल, तो वो फ्रैक्शन क्या है। ठीक है जी, ये अब क्रिटिकल लेवल का है कि वाकई वो बात समझ आई कि नहीं आई, तो ये आप पहले खुद करेंगे तो ज़ाहिर है आगे पहुँचाएंगे। इसी तरह ये एक क्वेश्चन है, इसी तरह ये एक क्वेश्चन है, ये एग्जाम्पल्स हैं। इसी तरह एग्जाम्पल आप डिवीजन में बना सकते हैं। अब 6/3/4 तो शो करें कि ओके, ऑपरेशन वाइज तो हम कर सकते हैं कि 6 × reciprocal लेके, लेकिन इसे यहाँ शो करें और इसका मतलब आना चाहिए कि हाउ मैनी 3/4 will go into 6, तो वो 3/4 काउंट करेगा एंड ही विल फाइंड आउट कि बाकी 8 ही आते हैं। ये है मीनिंग लेवल की अंडरस्टैंडिंग। तो इस किस्म के क्वेश्चन उसे दें। अब ये क्वेश्चन जान के आसान इसलिए बनाए हुए हैं ताकि, अब 6/2/3 रखा है ताकि उसको 2/3 ढूंढने में आसानी हो। तो ऐसा क्वेश्चन ना बनाएं जो शुरू में उसके जो पार्ट रखें, डिवाइडर रखें, वो आसान रखें ताकि उसे कॉन्सेप्ट समझ में आए। ठीक है जी, इसी तरह इसमें 4/5 इसीलिए रखा है क्योंकि डिवाइडर, ताकि वो उसमें से आराम से 4/5 ढूंढ सके।
ठीक है जी, तो कितने हाउ मेनी फोर फिफ्थ विल गो इनटू एट, ये मीनिंग नहीं आता तो आप नहीं शो कर सकते कि एट इंटू फोर ओवर फाइव जो है वो मिसाल के तौर पे टेन क्यों होगा, क्यों होगा इज द रियल क्वेश्चन। ठीक है जी, तो इसी तरह ये है, तो आई थिंक दिस यहाँ तक हम पहुँच जाते हैं तो वी आर नाउ रियली रेडी फॉर एप्लीकेशंस। गुड लक, थैंक यू वेरी मच।